फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, मिसिस कोहली की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं मसाला चिकन रेसिपी। जी हाँ, देसी स्टाइल से बनाएंगे और खाने में इतना टेस्टी बनता है, मैं आपको क्या बताऊँ। रेस्टोरेंट का चिकन भी इसके आगे बिल्कुल फेल है। तो चलिए फिर देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसे अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, फ्लेम ऑन करके मैंने कढ़ाई रख दी है और डाल दिए हैं 3-4 बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल हल्का सा गर्म हो गया है। अब हम इसमें डाल देते हैं हमारे कुछ खड़े मसाले, जिसमें मैंने लिया है एक छोटा सा तेज पत्ता, जीरा, 2 हरी इलायची, लौंग, दालचीनी का टुकड़ा और 4-5 दाने काली मिर्च के। तो अब इसे हमें अच्छी तरह से ऑयल में भूनना है, फ्राई करना है, ताकि इन सभी का फ्लेवर ऑयल में अच्छी तरह से आ जाए। तो जो भी खड़े मसाले आपके पास है इसमें आप ऐड कर सकते हैं। तो अब हम डालेंगे इसमें रफली चॉप किया हुआ प्याज। तो 4 प्याज थे जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। तो ये बड़ा सा टुकड़ा आ गया, इसे भी कट करके इसमें ऐड कर देती हूँ। तो लीजिए, अब इसे हमें भुनना है जब तक इसका कच्चा फ्लेवर ना ख़त्म हो जाए। डार्क कलर नहीं करना है, सिर्फ इसका कच्चा फ्लेवर ख़त्म करेंगे तब तक हम इसे भूनेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप चिकन बनाइएगा। बैचलर के लिए तो बहुत ही बढ़िया रेसिपी है फ्रेंड्स, झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। मिक्सी की ज़रूरत नहीं है, चॉपर की भी ज़रूरत नहीं है, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आप रफली इसे इस तरह से प्याज को कट कीजिए, सभी चीज़ों को रफली कट कीजिए और इससे बनाइए बढ़िया सा चिकन। तो ये देखिए, हल्का सा कलर इसका चेंज हुआ है, यानी कि कच्चा फ्लेवर प्याज का बिल्कुल ख़त्म हो गया है। इस स्टेज पर हम क्या करेंगे, इसमें हम डालेंगे हमारे रफली ही कटे हुए गार्लिक, जिंजर और ग्रीन चिली, यानी कि लहसुन। काफ़ी सारा मैं ऐड कर रही हूँ क्योंकि आजकल सर्दियाँ हैं, तो लहसुन और अदरक बहुत ही बढ़िया रहता है सेहत के लिए। तो डाल देते हैं अदरक भी, और साथ में ही देखिए मैंने हरी मिर्च भी कट की है ये। और अगर आप इसे ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अदरवाइज स्किप कर सकते हैं, लेकिन बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है इससे। तो अब इन सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से भुनना है जब तक इसका कलर ना चेंज हो जाए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं ना, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन प्रेस करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। तो ये देखिए, इसका कलर काफ़ी चेंज हो चुका है, यानी कि प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च हमारी काफ़ी भुन चुकी है। अब हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, यानी कि रेड चिली पाउडर। साथ में ही डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच ही हल्दी पाउडर, यानी कि टर्मरिक पाउडर। तो मिक्स करेंगे क्योंकि ऑयल में इन दोनों का कलर ना बहुत बढ़िया आता है, तो जिससे हमारी सब्जी का कलर भी काफ़ी बढ़ जाता है। तो मिक्स कर देते हैं अच्छी तरह से इसे। तो फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे, अब हम डालेंगे इसमें रफली चॉप किए हुए टमाटर। तो 3-4 टमाटर थे मीडियम साइज़ के, जिसे मैंने रफली ही चॉप किया है, आप देख ही रहे हैं। तो मैंने किसी भी चीज़ को मिक्सी में नहीं पीसा है, ना ही ग्रेटर से ग्रेट किया है और ना ही चॉपर से चॉप किया है। तो रफली इसे कट किया है और आराम से देखिए मैं मसाला भून रही हूँ। तो आप इसे इस तरह से आराम से घर पर चिकन बना सकते हैं। तो मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह, और मैंने इसमें डाला है टमाटर, तो साथ में ही डाल देते हैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, जिससे हमारा ये मसाला जो है बहुत जल्दी कुक हो जाएगा। और 1 चम्मच भरकर मैं डाल रही हूँ कोरिएंडर पाउडर, यानी कि धनिया पाउडर, और आधा चम्मच मैंने डाला है जीरा पाउडर, यानी कि क्यूमिन पाउडर, और ये है गरम मसाला आधा चम्मच। तो मिक्स करेंगे इन सभी चीज़ों को हमारे टमाटर के मसाले में। और फ्रेंड्स, अब क्या करना है हमें, अब हमें इसे अच्छी तरह से हाई फ्लेम पर 1 मिनट के लिए भूनना है मसाले को, और उसके बाद हम लो फ्लेम कर देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसे कम से कम 7 से 8 मिनट आराम से पकने देंगे। तो लीजिए, पानी डाल दिया मैंने थोड़ा सा, इसे कर देंगे कवर और इसे पकने देंगे 7 से 8 मिनट। बीच में चला भी देंगे एक बार, ताकि मसाला ना लग जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी तरह से हमारा मसाला भुन चुका है, आप देख ही रहे हैं ना। और देखिए सभी चीज़ें आपस में बिल्कुल मिक्स हो गई हैं। तो इस तरह से आप प्रेस कीजिएगा ताकि जो जिंजर, गार्लिक जो भी है, प्याज वगैरह सब अच्छी तरह से मैश हो जाएंगे, क्योंकि अब ये काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है मसाला। धुएं की वजह से आपको क्लियर दिखाई नहीं दे रहा। तो अब देखिएगा, तो ये काफ़ी मसाला मैश कर लिया है मैंने। तो देखिए कितनी सिंपल तरीके से हमने मसाले को भून लिया है
और बहुत अच्छी तरह से मैश भी हो गया है, देख रहे हैं ना आप। तो आप कह ही नहीं सकता कोई कि ये हमने ग्रेटर से ग्रेट नहीं किया या चॉपर में चॉप नहीं किया या इसे ग्राइंड करके नहीं ऐड किया। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम डाल देंगे इसमें चिकन के पीसीस। तो मैं लेग पीसीस का ही इस्तेमाल कर रही हूँ, 1 kg के करीब मैंने लिया है। और अब इस मसाले में इस चिकन को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि सारे मसाले चिकन में अच्छी तरह से चले जाएं। तो हमने मैरिनेट वगैरह नहीं किया चिकन को, सिंपल तरीके से बना रहे हैं, बिल्कुल देसी स्टाइल से, ताकि सभी इसे बना सके। और ये देखिए अच्छी तरह से मसाले को इसके ऊपर लगाएंगे और फ्लेम कर देंगे इसकी लो टू मीडियम और इसे कर देंगे कवर और आराम से इसे पकने देंगे। बीच में 1-2 बार चलाएंगे भी। कम से कम 10 मिनट हमें इसी तरह से इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाना है ताकि ये अपने जूसेस में आप ही पक जाएगा। तो कवर कर दिया है मैंने। तो ये देखिए फ्रेंड्स 10 मिनट पूरे हो चुके हैं और काफ़ी पानी रिलीज़ हो गया है चिकन से। और अब इसी में ये पक भी रहा है, काफ़ी हद तक तो पक चुका है। मिक्स करते हैं एक बार फिर और बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है फ्रेंड्स मसालों की। तो इसे अलट पलट करते हुए आराम से भुनेंगे। अब देखिए जितना पानी इसमें है ना, ये सारा हमने सुखाना है। तो अब हम फ्लेम कर देंगे मीडियम टू हाई। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे हमें चलाते हुए भुनना है। अब हमें इसे भुनना है। तो पक तो ये काफ़ी गया है, तो भून लेते हैं। तो ये देखिए पानी सारा ही सूख गया है, आप देख ही रहे हैं ना, बहुत ही बढ़िया कलर भी आ गया है। और देखिए बोन भी इसकी दिखाई देने लग गई है। जब बोन दिखाई देने लग जाए चिकन में से तो समझ लीजिए चिकन पूरी तरह से पक चुका है। तो अब हमें क्या करना है, अब हम बनाएंगे इसमें ग्रेवी। जितनी आपको चाहिए उसी के अकॉर्डिंग इसमें पानी ऐड कर दीजिए। और पानी आपको गर्म इसमें ऐड करना है ताकि ये जल्दी से कुक हो जाए, अच्छी तरह से पक जाए। तो इसका प्रोसेस इसी तरह से चलता रहेगा। तो गर्म पानी डालने से हमारा जो चिकन है ना वो बहुत ही जल्दी से तैयार होगा। तो अब इसे कवर कर देंगे और कम से कम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर 4 से 5 मिनट आराम से पकने देंगे ताकि ग्रेवी अच्छी तरह से बन जाए। तो लीजिए 4 से 5 मिनट का वेट करते हैं और जैसे ही बनता है फ्लेम कर देंगे ऑफ। तो ये देखिए मैंने फ्लेम ऑफ कर दी है ताकि ये धुएं की वजह से कैमरे में सही क्लियर दिखाई नहीं देता। तो बहुत ही बढ़िया हमारी ये रेसिपी बनी है। तो डाल दिया मैंने इसके ऊपर काफ़ी सारा ग्रीन कोरिएंडर और मिक्स कर देंगे इसे अच्छी तरह से। तो लीजिए तैयार है हमारा मसाला चिकन। तो करते हैं इसे सर्व। ये देखिए। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी? अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने घर पर ज़रूर बनाइए और मुझे ज़रूर बताइए। और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहेगी। फिर मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।